आईफोन के बैक को किस तरह से निकालते हैं देखिए इस वीडियो में। हॉट गन की मदद से हल्का हल्का हॉट करते जाते हैं, गरम करते जाते हैं और पतली प्लेट की मदद से इसको हम निकालते जाते हैं। देखिए किस तरीके से निकलता है आसानी से। अगर हॉट गन से नहीं निकालेंगे तो ये प्रॉब्लम आ सकती है। और देखिए कैमरा के पास इसमें थोड़ा सा पंच मारना पड़ता है जिससे कि ये टूट करके आसानी से निकलता है। और इसके बाद हॉट गन तो रखना ही पड़ता है और इसके बाद जो इसमें ग्लू लगा है उसको रिमूव किया जाता है। देखिए किस तरह से इसमें दोबारा से लगाया जाएगा। देखिए ये रहा गम और ये रहा इसका बैक पैनल और आसानी से रख देंगे और ये देखिए मशीन में लगा करके थोड़ा सा इसमें प्रेस दबा देंगे और ये बन करके हो गया रेडी।